अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? सेहत तबीयत ठीक है? मैं हूँ आया क्वेटा मिलत होटल, ये नवा खुला है, इन्हों की ब्रांच है दूजी। मैं क्या चलो कावा शावा पी गिनू। सब तो पहले सारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी दबाओ, लाइक करो, कमेंट्स करो, शेयर करो। असा क्वेटा मिलत होटल पहुँच गए हैं। कितना खूबसूरत है। ये हूँ नवी ब्रांच बढ़ाई है इन्ना, इन्होंने गाल शाल था ये ते इन्ना का स्पेशल असा मकसद रोज़ी की खातिर लाहौर आए हैं क्वेटा चो काम इतना करें वर्कर पश्तून ने रेट लिस्ट चेक कर गिनो। ये चने हाफ चिकन पराठा सारा इन्हों के रेट लगे खड़े। ये हूँ असा जोशांदा गेन गेंदा है 12 रुपये का जोशांदा मिले तो नज़ले ज़ुकाम गले की खांसी वगैरह के लिए बड़ा बेहतरीन टोटका है। ये हूँ असा कावा मिल गए साकू तो असा हूँ जोशांदा पैंदे पे तबीयत यार ख़राब है। मैं आखिर चलो ये टोटका आजमाऊँ तो टोटका आजमाया है। अगे असा मैं काम करें बुखार होवे तो यो पीना ये चंगी तरह मिक्स करने को मिक्स कीती रखना चंगी तरह डेरे रल वजे ना तो ऊले पीवना। अजे भी मिक्स करने को जेरे फुल हल थी वजे ना जेरे फुल मिक्स रल वजे। ये बड़ा ज़बरदस्त टोटका है। सारा रास उत याशी करे सो कम लो सारी वीडियो लाइक ही करो, इस इतनी मेहनत करें हैं। ये मिक्स करना है हो भी गर्म ही ना भी ठंडा होवे। गर्म फुल कावा होवे ते नज़ला बुखार होवे ते ये टोटका इस्तेमाल करो इंशाअल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल 2-3 दफ़ा ये पीवो तो टैट सी वैसो। कावा पीवन लगे हैं। बड़ा मज़ा है। अगर तो आपको सारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कराया जाए सारी वीडियो को।